وسلم عليك يا حبيب الله. ناظرین دل اپنا پاکستان کے ساتھ انتخاب احمد آپ کو رمضان کے مہینے کی مبارکباد دیتے ہیں. دل اپنا پاکستان کی ٹیم آپ کے لیے ہر سال رمضان کا پروگرام لے کر آتے ہیں. تو کل یعنی اپریل 13 کو رمضان کینیڈا میں وینکوور میں رمضان کا پہلا دن ہوگا. آج رات 12 تاریخ کو تراویح کی رات ہوگی, آپ گھر پر بھی تراویح پڑھ سکتے ہیں. السلام علیکم. Today, Muslims in Canada and around the world mark the start of Ramadan. Typically, families and friends would come together to pray and end their day of fasting with iftar. But as we continue to deal with the impacts of the global COVID-19 pandemic, this year's Ramadan will also be different. Once again, many of you will be working as frontline and essential workers while fasting. Many of you will be feeling alone and isolated. And others won't be able to attend prayers at their mosques or see loved ones at iftar gatherings. I know this is difficult, but while the pandemic may keep us from being together in person, it won't stop us from celebrating the values at the heart of Islam and Ramadan. Values like compassion, gratitude, and generosity, and putting the needs of others before our own. These values have helped get Canadians through these challenging times. And they will continue to bring us closer together as we fight this virus and build a better future for everyone. My friends, brighter days are ahead. Vaccines are here, so please get one when it's your turn. And remember to keep following your local public health guidelines. On behalf of our family, Sophie and I wish everyone celebrating a blessed and peaceful Ramadan. Ramadan Mubarak. ہو جائے حضور ایسا کوئی انتظام ہو ناظرین مسجدوں میں COVID-19 کی وجہ سے جو پابندیاں ہیں ہم ان کا خیال رکھتے ہوئے کم سے کم تعداد میں مسجدوں میں جا رہے ہیں, اور جمعے کی نمازیں جو ہیں وہ بھی اسی طرح چار نمازیں ہو رہی ہیں. 50 لوگ کیپیسٹی, آؤٹ سائڈ کیپیسٹی میں 40 سے 50 لوگ گورنمنٹ نے الاؤ کیا ہے. اسی طرح سے لوگ مسجدوں میں جا رہے ہیں اور نماز پڑھ کر جلدی واپس نکل رہے ہیں. میں آپ کو خاص طور پہ بی سی کے لوگوں کو اور کینیڈا کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اسٹرکٹ جو لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے اس وقت. ناظرین میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بی سی گورنمنٹ نے اسٹرکٹ پابندیوں کا اعلان کیا ہے. آپ کو چاہیے کہ ان پابندیوں پہ عمل کریں اور کم سے کم گھر سے باہر نکلیں. صرف ضرورت کے لیے آپ کم سے گھر سے باہر نکلیں. اگر جانا ہی پڑے تو میں نے نوٹ کیا ہے کہ آپ ضرور جو سٹیم ہے وہ ضرور آ کے گھر پہ لیں اور ہاتھ اور منہ اور کو صاف کریں اور اپنی سینیٹائز سچویشن میں رکھیں اپنے ہاتھوں کو ہر وقت, اور ناک منہ پر لگانے سے پرہیز کریں. ناظرین رمضان المبارک اسلامی تقویم کا نواں مہینہ ہے. قرآن و حدیث میں اس مہینے کو
बहुत अहमियत हासिल है और रमज़ान मुबारक ही वो बाबरकत महीना है जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है। अरशाद रब्बानी है कि रमज़ान के महीने में कुरान मजीद नाजिल किया गया, सूरत अल-बकर 185 आयत 185। इस महीने में लैलतुल कदर ऐसी रात आती है जो हज़ार रातों से अफजल है। रमज़ान में अगर आपने कोई फ़र्ज अदा किया है और उसमें 70 फर्जों, आम जिंदगी में जो फ़र्ज आप अदा करते हैं और उसमें 70 फर्जों का आपको सवाब मिलेगा। अगर हम इस्लाम के असूलों पर अमल करें तो हमारा मुआशरा खुद ब खुद दुरुस्त हो जाएगा। रोज़मर्रा के जो अमूर हैं हम अपनी ज़िंदगी के, वो अगर हम इस्लामी असूलों के मुताबिक पूरे करें तो यकीनन हमारे जो बहुत सारे मसाइल हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। सेहत के साथ साथ आपकी माशरती ज़िंदगी के जो मसाइल हैं इंसानों की, वो भी ख़त्म या कम हो सकते हैं। तो हमें चाहिए कि इस महीने में इस्लाम को हम पूरी दिलजोई से इस्लाम के असूलों पर अमल करें। और जैसा कि कहा गया है कि इस्लाम में कोई सख्ती नहीं है, जबर नहीं है। अल्लाह की सुपरमेसी को कबूल करते हुए अल्लाह के बताए हुए अहकामात पर अमल करता है, कुरान की तालीमात पर अमल करता है, तो उसकी ज़िंदगी और ज़्यादा आसान हो जाती है। Sundays at 3:30 p.m., Dil Apna Pakistan brings you Canadian. Assalamu alaikum. Today, Muslims in Canada and around the world mark the start of Ramadan. Typically, families and friends would come together to pray and end their day of fasting with iftar. But as we continue to deal with the impacts of the global COVID-19 pandemic, this year's Ramadan will also be different. Once again, many of you will be working as frontline and essential workers while fasting. Many of you will be feeling alone and isolated. And others won't be able to attend prayers at their mosques or see loved ones at iftar gatherings. I know this is difficult. But while the pandemic may keep us from being together in person, it won't stop us from celebrating the values at the heart of Islam and Ramadan. Values like compassion, gratitude, and generosity, and putting the needs of others before our own. These values have helped get Canadians through these challenging times, and they will continue to bring us closer together as we fight this virus and build a better future for everyone. My friends, brighter days are ahead. Vaccines are here, so please get one when it's your turn, and remember to keep following your local public health guidelines. On behalf of our family, Sophie and I wish everyone celebrating a blessed and peaceful Ramadan. Ramadan Mubarak. Oh,
हफ्ते तो नाज़रीन, जिस तरह हम वेस्ट में रहते हुए यहाँ के कवानीन को बहुत अच्छे तरीके से उन पर अमल करते हैं, और अगर उसमें कोई कमी कोताही रह जाती है तो हमेशा ये अंदेशा और इस्तेमाल रहता है कि हमारे हमसे कोई गलती हो गई है, हमें टिकट मिल जाएगा या हमारी चेकिंग हो जाएगी। हम गार्बेज अगर सड़क पे फैलाते हैं तो उसका भी टिकट मिलता है। अगर हम सड़क पे ट्रैफिक कवानीन की कोई गलती करते हैं उस पर भी यहाँ पे आपको टिकट मिलता है, और एक जुर्माने की सूरत में आप पे फाइनेंशियल बर्डन ज़रूर आता है। और इसी वजह से लोग यहाँ पर जो गलतियाँ जो हैं, इस तरह की गलतियाँ जो हैं वो नहीं करते और हुकूमती कवानीन पर अमल पैरा होते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमारे जो मुस्लिम ममालिक हैं, ख़ास तौर पर मैं पाकिस्तान की बात करूंगा, क्या पाकिस्तान में हमें ये इन चीज़ों पर अमल नहीं करना चाहिए? क्या वहाँ पे गंदगी जो स्ट्रीट पे फैली हुई नज़र आ रही है वो हमें उसे कलेक्ट नहीं करना चाहिए? क्या हर काम गवर्नमेंट का है? और क्या दूसरे और ट्रैफिक कवानीन हैं, ज़रा सी एक लाइट ख़त्म हो जाती है वहाँ पर, लाइट बंद हो जाती है तो सारा ट्रैफिक का निज़ाम दरम बरम हो जाता है। लोग बल्कि रॉन्ग साइड से आकर ट्रैफिक में घुस जाते हैं और उसको अपना हक समझते हैं कि उन्हें जाने दिया जाए। तो यहाँ पे जैसे अगर ट्रैफिक में लाइट चली जाती है, लाइट जाना कोई बड़ी बुरी बात नहीं, लाइट जाने से सिग्नल का निज़ाम अगर ख़राब हो जाता है तो वो आप उसको यकीनन उस निज़ाम को उन्होंने अल्टरनेट दिया है, आप मैनुअली फोर वे स्टॉप या ऑल वे स्टॉप का पे अमल करते हुए आप अपने ट्रैफिक को चल को रवा दवा रख सकते हैं। लेकिन हमारे मुल्कों में बहुत इस चीज़ की कमी है, और ख़ास तौर पर अशिया नाज़रीन, मैं अब मुझे इस बात का मौका दे कि मैं अगली सेगमेंट में प्रोग्राम के आपसे अशिया खुर्दनी और दूसरी दवाओं और दूसरी चीज़ों के बारे में आपसे बात करूं कि जिनकी कीमतें रमज़ान में पाकिस्तान में बढ़ जाती हैं, और इस पे हम बात करेंगे। देखते रहिए वैंकूवर की जान, दिल अपना पाकिस्तान। अस्सलामु अलैकुम।
Today, Muslims in Canada and around the world mark the start of Ramadan. Typically, families and friends would come together to pray and end their day of fasting with iftar. But as we continue to deal with the impacts of the global COVID-19 pandemic, this year's Ramadan will also be different. Once again, many of you will be working as frontline and essential workers while fasting. Many of you will be feeling alone and isolated. And others won't be able to attend prayers at their mosques or see loved ones at iftar gatherings. I know this is difficult. But while the pandemic may keep us from being together in person, it won't stop us from celebrating the values at the heart of Islam and Ramadan. Values like compassion, gratitude, and generosity, and putting the needs of others before our own. These values have helped get Canadians through these challenging times, and they will continue to bring us closer together as we fight this virus and build a better future for everyone. My friends, brighter days are ahead. Vaccines are here, so please get one when it's your turn, and remember to keep following your local public health guidelines. On behalf of our family, Sophie and I wish everyone celebrating a blessed and peaceful Ramadan. Ramadan Mubarak. Ji Nazreen, main mujhe Canada mein rehte hue almost 30 years ho gaye hain aur maine Canada mein jo achhaiyan dekhi hain price control pe ya cheezon ki jo quality hai us pe milawat nahi hoti cheezon mein agar hoti hai तो वो गवर्नमेंट लेवल पर उन लोगों को जो मिलावट करने वाले हैं उन्हें पकड़ लिया जाता है। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैंने देखा कि यहाँ पे रमज़ान पे बहुत अच्छी अच्छी सेलें लगने शुरू हो गई हैं यहाँ पे अशाय खुर्दनी की चीज़ों पे, और हर चीज़ जो है वो डिस्प्ले हो रही है बाकायदा यहाँ कनाडा में। वैंकूवर में मैंने देखा है कि इवन डेकोरेशन जो है रमज़ान की, जिस तरह से क्रिसमस और दूसरे हॉलीडेज पे डेकोरेशन लोग घरों में लगाते हैं, इसी तरह रमज़ान की डेकोरेशन भी बाज़ारों में मिल रही हैं। और आप अपने घरों में सजाएं ताकि अपने बच्चों को आपको पता चले, एक महीना तक वो उसका एक माहौल क्रिएट करें घर में रमज़ान का। अगर मस्जिदों में नहीं जा सकते बच्चे, तो आप उसको उनको कोशिश करें कि उन्हें विजुअली उनको इस्लाम के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा आगाही दें अपने बच्चों को। तो ये तो एक बात चली थी सेल की और दवाओं की कीमतों की। तो जैसे मैंने पहले कहा कि अशाय खुर्दनी में यहाँ पे खातरखा कमी होती है प्राइसेस में, और ख़ास तौर पर जो चीज़ें इवन इम्पोर्ट भी होती हैं पाकिस्तान से, वो बड़े बड़े ग्रॉसरी स्टोर जो हैं उनकी सेल लगाते हैं। तो ये प्रैक्टिस क्या हम अपने मुल्कों में नहीं कर सकते? ये एक बहुत बड़ा अलमिया है हमारी कौम के साथ कि हम इन चीज़ों को पैसा बनाने की मशीन बना लेते हैं रमज़ान के दिनों में ख़ास तौर पर, और ईद पे सेल लगने के बजाय तिजारत एक इस्लाम का शहार है। तो तिजारत में मुनाफा खोरी करना ये कोई बड़ाई नहीं है, और ऐसे हराम के पैसे को कमाने का कोई भी जो है उसका कोई सवाब नहीं मिलेगा आपको। जी नाज़रीन, रमज़ान का पहला अशरा कल से शुरू हो रहा है, तो इसकी बरकतें जो हैं हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि हम सब पर नाज़िल फरमाए और हमारी दुआओं को कबूल करे। और जो लोग कोरोना की वजह से या किसी और वजह से अपना इस दुनिया से चले गए हैं और बीमार हैं, जो दुनिया से चले गए हैं नाज़रीन, हम उनके लिए दुआगो हैं। हमारे सब जानने वाले, ना जानने वाले, दोस्त अहबाब, जो लोग भी उनके पेरेंट्स या वो खुद इस दुनिया से चले गए, अल्लाह ताला उनकी मगफरत करे। और रमज़ान के जो ख़ास रहमतें और बरकतें हैं उन पर नाज़िल फरमाए। और आप भी अपने
इस दुआ के साथ हमें याद रखें कि हम भी अल्लाह ताला से मगफरत के तलबगार हैं। देखते रहिए वैंकूवर की जान, दिल अपना पाकिस्तान। नात रसूल मकबूल जो है एक बहुत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक हदिया तबरीक पेश करते हैं, और उसमें ये है कि नातें जब पढ़ी जाएं तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सिर्फ उनकी शान तक जो है वो उनकी शान को अल्लाह ताला के बराबर लाकर ना खड़ा किया जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के प्यारे नबी, और उनकी वजह से हम मुसलमान हैं। उन्होंने जो अल्लाह का पैगाम हमें दिया तो वो एक पैगंबर, एक नबी, एक रसूल, वो हमारे लिए हम हमारी जान और माल उन पर कुर्बान। लेकिन अपनी नातों में मैं अपने जो नातख्वां हैं या लिखने वाले हैं उनसे ये इस्तदा करूँगा कि वो ये नातें जो हैं उसमें हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के करीब लाकर ना खड़ा करें। वो अल्लाह के नबी थे, नबी हैं, नबी रहेंगे, और उनके लिए तो दुनिया ने अल्लाह ताला ने बनाई। तो अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वाला आली मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम वाला आली इब्राहिम इन्नक हमीद मजीद। आप इस दुरूद पाक में हमें भी शामिल कीजिए, और हमारी तरफ से जब आप दुआ करें तो अल्लाह ताला से हमारे हक में ये दुआ करें, खैर वाफियत की दुआ करें। देखते रहिए वैंकूवर की जान, दिल अपना पाकिस्तान। सल्लल्लाहु अलैका या अल्लाह अल्लाह नबी का घराना, अल्लाह अल्लाह नबी का घराना, ये घराना वरा उल वरा है। अल्लाह अल्लाह सब के बड़े, अल्लाह अल्लाह नबी का घराना, ये घराना वरा उल है। अल्लाह अल्लाह नबी का घराना, ये घराना वरा उल वरा है। लब पे है तज़किरे पंजतन के, फूल महके हैं मेरे चमन के। लब पे है तज़किरे पंजतन के, फूल महके हैं मेरे चमन के। ऐसा उनके करम ने नवाजा, ऐसा उनके करम ने नवाजा। अपनी किस्मत पे दिल झूमता शाहे
आका हसन का, सदके जाऊं मैं उनकी अता पर, सदके जाऊं मैं उनकी अता पर, देने वाले ने सब कुछ दिया है अल्लाह, अल्लाह नबी का घराना, ये घराना वरा उल वरान, नाम पर तेरे सब कुछ मिला है, नाम पर तेरे सब कुछ फिदा है, नाम पर तेरे कुर्बान जाऊं, नाम पर तेरे कुर्बान जाऊं, हम गरीबों का तो आसरा है अल्लाह, अल्लाह नबी का घराना, ये घराना वरा उल वरा है। खैर से तुम ही खैर उल वरा हो, और तुम ही सैयदुल अंबिया हो, कोई तुझसे हुआ है ना होगा, कोई तुझसा हुआ है ना होगा, तेरे रब का यही फैसला है अल्लाह, अल्लाह नबी का घराना, अल्लाह अल्लाह नबी का घराना। वैंकूवर की जान, कराची की शान, दिल अपना पाकिस्तान, दिल अपना पाकिस्तान।